हेलो दोस्तों, ये रीजनिंग के काउंटिंग फिगर चैप्टर का क्वेश्चन है। ये प्रीवियस एग्जाम का पूछा गया क्वेश्चन है 2022 या 2023 का। तो पहले आप लोग खुद बनाइए, उसके बाद मैं बताता हूँ। ये एग्जाम का पूछा गया फेवरेट क्वेश्चन है और थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है। पहले आप लोग खुद से बनाइए, उसके बाद मैं बताता हूँ कि इस प्रकार क्वेश्चन को कैसे टैकल किया है। काउंटिंग फिगर चैप्टर एक बार आपको पूरा पढ़ना है हमको, उसमें क्या ट्रिक और ट्रिक लगता है वो आप लोग को बताना है। देखिए इस प्रकार क्वेश्चन में क्या लिखा होता है, यहाँ पे पूछ रहा है कितने चतुर्भुज हैं। ये कितने चतुर्भुज मतलब 4 भुजाओं वाले, 4 कॉर्नर्स वाले कितने फिगर हैं। देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो 9 तो इधर हो गया। प्लस में यहाँ पे देखिए 1 2 और 3 प्लस 1 2 3 4 4 इधर प्लस में एक पूरा ये हो जाएगा। तो 9 1 10 7 17, प्रॉब्लम 17 इसका आंसर होगा। 17 चतुर्भुज हैं। अगर अच्छा लगे तो सपोर्ट जरूर कीजिए। धन्यवाद।